नमस्कार साथियों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं सरकारी जॉब के लिए टाइपिंग टेस्ट किस में कराया जाता है और कैसे कराया जाता है उसके बारे में बताऊंगा। तो उसके लिए कौन से सॉफ्टवेयर का यूज़ ज़्यादा होता है उसके बारे में भी। तो उसके लिए सबसे पहले सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लेते हैं। तो उसके लिए सोनमा टाइपिंग एक्सपर्ट है सॉफ्टवेयर का नाम। तो इसको सिंपली डाउनलोड कर लेता हूँ। तो देखिए फ्रेंड, डाउनलोड हो रहा है। इसमें इस प्रकार का आपको टाइपिंग सॉफ्टवेयर से टाइपिंग टेस्ट कराया जाता है कि आपका टाइपिंग कितना स्पीड है। तो इसको नेक्स्ट कर लेता हूँ, एक्सेप्ट, नेक्स्ट, इंस्टॉल। तो ये इंस्टॉल हो गया है। तो इस प्रकार ये ओपन होगा। तो इसमें हिंदी इंग्लिश दोनों है। तो इसको लॉगिन कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे अलग अलग दिया हुआ है, सेशन दिया हुआ है। तो इसमें आपका ड्यूरेशन भी दिया हुआ है और स्टार्ट टेस्ट करेंगे तो देखिए यहाँ पे टाइमिंग चल रहा है। इस प्रकार आप स्टार्ट करके टाइपिंग कर सकते हैं। इसके बाद हिंदी के लिए भी अलग अलग लेसन दिया हुआ है। तो इसमें भी आप कर सकते हैं। जैसे दूसरा लेसन में भी जैसे यहाँ पे कर रहा हूँ, तो इसमें टाइमिंग चलते रहेगा। तो आपका कितना समय से कितना समय आप उसके हिसाब से टाइमिंग दिया जाएगा आपको। तो देखिए हो रहा है। तो इसमें एक यूज़र गाइड भी दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे हेल्प में जाएंगे तो यूज़र गाइड में क्लिक करेंगे तो इसमें देखिए आपका ओपन हो रहा है। देखिए यहाँ पे है आपका जो कौन कौन से बटन में कौन कौन सा अक्षर है, कोड है इसमें दिया हुआ है। अल्ट के साथ कौन कौन सा अक्षर कौन कौन से कोड में आया है। तो इसमें कलर के हिसाब से उंगली में देखिए इसमें दिया हुआ है। तो इसको आप देख लेंगे तो टाइपिंग करने में आसानी होगा। और इस प्रकार से आप भी इस सॉफ्टवेयर से टाइपिंग टेस्ट कर सकते हैं और जॉब के लिए तैयारी कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दें।